दिखता रहूंगा। तेरा सुपरस्टार देसी कलाकार मैं पुत जटदा मन दानी यार तेरा सुपरस्टार देसी कलाकार मैं पुत जटदा मन आँख दिखाता है मददजात। कि मान ले ले बिया हमके पति पगली देखावे अगरबत्ती पगली देखावे अगरबत्ती। बहुत गरीब बाड़ी 5 रुपए दे दो हमरा के। ऐसा आदमी समझ लो बड़ा काम रखे 5 रुपए का मर जाए 50,000 रुपए ले लिया। तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ? दोस्तों ये गाना मेरी गर्लफ्रेंड के लिए। भाई गाना कहाँ है? भाई गर्लफ्रेंड भी कहाँ है? दोस्तों एक सेक्सिस्ट इंसान के पीछे एक औरत का हाथ होता है, लेकिन हर खूबसूरत लड़की के पीछे एक ब्यूटी पार्लर का हाथ होता है। अरे जी कर देखता रहूं इतना फुअर तुझे रब ने बनाया, इतना सुअर तुझे रब ने बनाया, देवरा देही पमल साबुन। हमको मारो हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। दोस्तों ये गाना मेरी गर्लफ्रेंड के लिए है कि साबुन देनी सरफ देनी तब वो ना नहाले गजब बिया फुअरी। थैंक यू सो मच। दोस्तों ये गाना मेरी गर्लफ्रेंड के लिए है। बाटे यूपी बिहार में हाला मारब ढोड़ी में ताला, मारब ढोड़ी में ताला। ये मजदूर कहाँ थे कातिया लोहा पिघला के लेदा का पचौनी बना देता है। कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी। जनाब कि लोग इश्क करते हैं बड़ा जोर के साथ, हमने भी किया था बड़ा शोर के साथ। कि लोग इश्क करते हैं बड़ा जोर के साथ, हमने भी इश्क किया था बड़ा शोर के साथ। अब करेंगे इश्क गौर के साथ, क्योंकि मैंने अपनी गर्लफ्रेंड को देखा है किसी और के साथ। तो दोस्तों अर्ज किया है, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा कि अर्ज किया है बेइज्जती और बीवी बहुत अजीब शब्द है। कि बेइज्जती और बीवी बहुत अजीब शब्द है, ये तभी अच्छा लगता है जब दूसरों की होती है। ये मजदूर कहाँ थे चाचा? हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा चल। गजब टूबीबाज आदमी। अरे पहले बाड़ू नया का जमाना के डोरेस, ए दिल्ली वाली तू ही लाल किला हो का तर आँख नीला नीला तू सीला हो चूपे बंगार